Hello kids, how are you? How are you parents? Okay, so let's start our session with nothing but our stretching activity. So let's stretch up. Get up, get up, get up, get up, bacha. In 3, 2, 1, let's start. Stretch up, up, stretch down, down, stretch up, up, stretch down, down. Let's clap together 5 times. 1, 2, 3, 4, 5. Stretch up, up, stretch down, down, stretch up, up, stretch down, down. Let's punch together 5 times. 1, 2, 3, 4, 5. Stretch left, left, stretch right, right, stretch left, left, stretch right, right. Let's kick together 5 times. 1, 2, 3, 4, 5. Stretch left, left, stretch right, right, stretch left, left, stretch right, right. Wave hands together 5 times. 1, 2, 3, 4, 5. Yay! Okay, after the stretching activity, let's try concentration one, okay? This is also a special brain development. So this is the main position and I will switch. You have to turn your head just opposite to the movement of this, in opposite direction as according to this card. Okay, jis tarah se ye main card move karungi, you just have to turn your head opposite to the motion of this card. Agar main isko right mein le jati hu, aap head ko left mein le jaoge, left turn karoge. If it is towards left, you will turn it towards right. Okay, left right opposite to this, up then down, down then up. Okay bacha, 3, 2, 1, go. Switch, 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 out. Switch, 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 out. Switch, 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 switch. Very good. Okay, so let's start. Today we will be discussing about nothing but composite numbers. After prime number, learning about composite numbers is very important. So what are composite numbers? कॉम्पोजिट नंबर्स क्या होते हैं बच्चे? सो हमने प्राइम नंबर्स देखे हैं. हैव यू लर्न नंबर्स प्राइम? टेल मी प्राइम नंबर्स फ्रॉम 1 to 10. 1 to 10 के बीच में जो प्राइम नंबर्स आते हैं वो कौन कौन से हैं? इट्स 2, यस, 3, 5 एंड 7, राइट? कौन कौन से नंबर हमने स्किप कर दिए? वी हैव स्किप्ड 1, 4, 6, 8, 9 and 10. Okay, about 1 we know that it's neither a prime nor a composite, right? Ab jo numbers aapko mil rahe hain 4, 6, 8, 10, 9, 10, 4, 6, 8, 9, 10, these numbers are called composite number. What is the definition of composite number? Composite numbers are the numbers which have more than two divisors. Prime numbers mein kya hote hain? They have only two divisors, 1 and number itself. Composite numbers have more than two divisors. Let's suppose 4. They have more than two divisors. 4. 4 comes in the table of 2. Sorry, 1. 4 comes in the table of 1. It comes in the table of 2 and it comes in the table of 4. So, iske 2 se zyada divisor ho gaye na bachche? 1, 2 and 4, 3 divisors hain. So, it will be a composite number. Okay, composite numbers are the numbers which have more than two divisors, jo do se zyada numbers ke table mein aate hain. Now 6 ke bare mein baat karte hain. 6 1 ke table mein aata hai, 2 ke table mein aata hai, 3 ke table mein aata hai and ki it comes in the table of 6 also.
सो देर आर फोर नंबर्स जिनसे सिक्स डिवाइड हो जाता है या जिनके टेबल में आता है. इफ़ द नंबर हैज़ मोर देन टू डिवाइजर्स और इफ़ द नंबर कम्स इन मोर देन टू टेबल्स इट विल बी अ कॉम्पोजिट नंबर. ओके बच्चे, अ कॉम्पोजिट नंबर इज अ नंबर विच इज डिविजिबल बाय मोर देन टू नंबर्स. रिपीट विद मी, कॉम्पोजिट नंबर्स आर द नंबर्स विच आर डिविजिबल बाय मोर देन टू नंबर्स. वेरी गुड. इफ द नंबर हैज टू मोर देन टू डिवाइजर्स इट विल बी अ कॉम्पोजिट नंबर. इफ द नंबर हैज मोर देन टू डिवाइजर्स इट विल बी अ कॉम्पोजिट नंबर. सो आई एम राइटिंग इट हियर. A number with more than two divisors. A number more than two divisors. दो divisors से ज़्यादा जिसके number, जो दो number से ज़्यादा नंबर से डिवाइड हो सकता है, इफ इट हैज मोर देन टू डिवाइजर्स इट विल बी अ कॉम्पोजिट नंबर. ओके, इट विल बी अ कॉम्पोजिट नंबर. राइट बच्चा, सो इफ वी जस्ट चेक 100 चार्ट, आपको प्राइम नंबर्स पता है, 100 चार्ट में प्राइम नंबर्स पता है, तो बस प्राइम नंबर्स रिमूव कर दो और 1 हटा दो, सारे नंबर्स आपके कॉम्पोजिट नंबर्स हैं. तो नाउ वी विल स्विच टू द 100 स्टार्ट, वी विल चेक 100 स्टार्ट. ओके बच्चे, ओके, सो हियर वी हैव आवर 100 स्टार्ट. सबसे पहले हम क्या करेंगे बच्चे, ऑल द नंबर्स जो इवन हैं उन्हें हम हाईलाइट कर लेते हैं. ऑल इवन एक्सेप्ट टू, ऑल इवन इवन नंबर्स आर कॉम्पोजिट नंबर. सो इट विल बी दिस 12, 22, 32, 42, 53, 66, 72, 99, देन दिस रो, then this row, this row, this row, these all are composite number, these all are composite number. then 9 also, 5 ki row ko bhi, 5 ko exclude karke sare aap highlight kar lo bacche, they all are composite number. now wo numbers jo prime nahi hain, so 2 is a prime, 3 is a prime, 5, 7 prime, 11, 13, 17, 19 prime, 21 is not a prime, 23, 27 is not a prime, 31 is a prime, 33 is not a prime, 37 is a prime, 39 is not a prime, 41 prime, 43 prime, 47 prime, 49 is not a prime, 51 is not a prime, 53 is a prime, 57 is not a prime, 59 is a prime, 61 is a prime, 63 is not a prime, 67 is a prime or not? 67 is a prime, 69 is not a prime. Then 71 is not a, 71 is a prime. तो 71 को लीव कर देते हैं. Then 77 prime नहीं है. Okay, now 81 आपका composite number है. Then we have 87 composite number, 89. Then we have 91 composite number, 93 composite number, 99 composite number. ये सारे आपके composite numbers हैं. These all are composite numbers from 1 to 100. जिन्हें भी हमने yellow से highlight किया है बच्चे, ये सारे हमारे क्या हैं? Composite number. तो आप एक 100 chart अपनी notebook पे paste कर लो और आप इसी तरह से highlight कर लो सारे composite numbers को. अपनी notebook पे पेस्ट करके 100 चार्ट को आप हाईलाइट कर लो कॉम्पोजिट नंबर्स को. ओके बच्चा, सारे कॉम्पोजिट नंबर्स आपके हाईलाइटेड होने चाहिए और आपके दिमाग में होने चाहिए. लर्न करने के लिए इट्स वेरी इजी, बस आप प्राइम्स को याद रखो. द नंबर विच इज़ नॉट प्राइम इज़ अ कॉम्पोजिट नंबर. नंबर विच इज़ नॉट प्राइम इज़ अ कॉम्पोजिट नंबर एक्सेप्ट द नंबर 1. 1 को छोड़ करके सारे ही नंबर जो 1 इज नीदर अ प्राइम नॉर अ कॉम्पोजिट. 1 इज नीदर अ प्राइम नॉर अ कॉम्पोजिट बिकॉज
It neither follows the property of prime nor the property of composite. Prime कहता है it needs to have two divisor. Composite कहता है two से ज़्यादा divisors होने चाहिए. But one तो single divisor है उसका one itself. तो वो ना ही prime है ना ही composite है. Okay बच्चा? So अब आप ये समझ लो, this is very easy. जो highlighted नहीं है वो prime है, जो highlighted है वो composite है. जो हाईलाइटेड नहीं है वो प्राइम है, जो हाईलाइटेड है वो कॉम्पोजिट है. सारे ऑल इवन नंबर, सब कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ हैं. दीज आर नॉट प्रॉपर्टीज, हम यहीं से पॉइंट्स बना लेते हैं. ऑल इवन नंबर्स एक्सेप्ट टू आर प्राइम नंबर्स. ओके बच्चा, सारे ही इवन नंबर्स, टू को छोड़ करके सारे ही इवन नंबर्स आपके प्राइम नंबर्स हैं. ओके, देन ऑल नंबर्स विद फाइव एट वंस प्लेस एक्सेप्ट फाइव आर, ओ माई गॉड, आई हैव रिटन प्राइम नंबर, सॉरी, दिस विल नॉट बी द प्राइम, इट विल बी द कॉम्पोजिट, सॉरी, इट विल बी द कॉम्पोजिट नंबर. टू को छोड़ के सारे इवन नंबर हमारे कॉम्पोजिट नंबर होंगे, और फाइव को छोड़ के सारे नंबर्स जो जिनकी यूनिट प्लेस में फाइव है वो सारे कॉम्पोजिट नंबर्स होंगे. सो व्हाई आर वी राइटिंग दिस, कि जल्दी से हमें मालूम पड़ जाए. मैथ इज अ क्विक थिंग, तो फटाफट हम जस्ट हाईलाइट कर लें. सो ऑल इवन नंबर एक्सेप्ट, ऑल इवन नंबर्स एक्सेप्ट टू जो हैं वो हमारे कॉम्पोजिट नंबर्स हैं. उसी तरह से सारे नंबर्स जिनके यूनिट प्लेस पर फाइव आ रहा है एक्सेप्ट फाइव आपके कॉम्पोजिट नंबर्स हो जाएंगे. ओके बच्चे, एक्सेप्ट फाइव, ये दो बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि आपके दिमाग में रहने चाहिए वेन एवर यू आर डूइंग प्राइम एंड कॉम्पोजिट. नाउ नेक्स्ट थिंग इज द स्मॉलेस्ट कॉम्पोजिट नंबर. सबसे छोटा कॉम्पोजिट नंबर कौन सा है? बच्चे फटाफट ऑब्जर्व करो और टेल मी, ऑब्जर्व इट फास्ट एंड टेल मी. द स्मॉलेस्ट कॉम्पोजिट नंबर इज फोर. द स्मॉलेस्ट कॉम्पोजिट नंबर इज फोर. द सेकेंड स्मॉलेस्ट कॉम्पोजिट नंबर इज सिक्स. The second smallest composite number is 6. The largest composite number in 100 chart is 100 itself. सबसे बड़ा composite number क्या है 100 chart में? 100 itself. The second largest composite number in 100 chart is 99. Second largest composite number क्या होगा 100 chart में बच्चे? 99 होगा, right? So this is all about कॉम्पोजिट नंबर एंड वी हैव सीन इट अंडर 100 चार्ट. हाउ मैनी कॉम्पोजिट नंबर डू वी हैव? द क्वेश्चन इज हाउ मैनी सी एन स्टैंड फॉर कॉम्पोजिट नंबर्स इन 100 चार्ट, और वी कैन से हाउ मैनी कॉम्पोजिट नंबर्स आर देयर फ्रॉम 1 टू 100. How many composite numbers are there from 1 to 100? फटाफट बताओ, tell me fast. How many composite numbers? So we just have to count, या तो हम count कर लें या फिर 100 में से primes हटा दें. So we have 25 primes, तो हमारे पास 75 composite बचते हैं, but one is neither a prime nor a composite. तो ये हो जाता है 74. We have a total of 74 prime numbers. We have a total of 74 prime numbers. Prime and composite का application बहुत अच्छा है, बहुत बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे से apply हो करके questions इसमें frame होते हैं. Let's say for example, first question मैं आपसे पूछती हूँ. Let's say for example, you can have a question like, what is the sum of first three composite numbers.
वॉट इज द सम ऑफ फर्स्ट थ्री कॉम्पोजिट नंबर्स? तो आपको कॉम्पोजिट नंबर पता होने चाहिए. फर्स्ट कॉम्पोजिट नंबर इज 4, देन 6, देन 8. सो 4, 6 और 8 का आपको सम यहाँ पर प्रोवाइड कर देना है. 4 प्लस 6 प्लस 8, 4 प्लस 6 इज 10, प्लस 8, 18 इज द आंसर. इफ आई आस्क यू रेदर देन राइटिंग सी एन हेयर, दैट मीन्स कॉम्पोजिट नंबर हेयर, मैं पी एन भी लिख सकती हूँ, प्राइम नंबर. वॉट इज द सम ऑफ फर्स्ट थ्री प्राइम नंबर? सो फर्स्ट प्राइम नंबर इज 2, देन 3, देन 5. 2 प्लस 3 प्लस 5, इट इज 10. सो इसका आंसर आ जाएगा बेटा 2 प्लस 3 प्लस 5 विल गिव यू 10. ओके, वॉट इज द डिफरेंस ऑफ फर्स्ट टू प्राइम नंबर्स? फर्स्ट टू प्राइम नंबर्स का डिफरेंस क्या होगा? तो 2 और 3 का डिफरेंस पूछ रहा है. तो यहाँ पर क्वेश्चन बेटे डायरेक्ट नहीं है, इट्स नॉट डायरेक्ट, इट इज़ लाइक टू क्वेश्चन इंक्लूडेड. सबसे पहले तो आपको फर्स्ट टू प्राइम नंबर्स निकालने होंगे. आपको अगर पता होगा तभी आप सेकेंड स्टेप का आंसर कर सकते हो. फिर सेकेंड स्टेप है आपका डिफरेंस निकालना है. सो यू जस्ट नीड टू लोकेट फर्स्ट टू प्राइम नंबर्स, फर्स्ट 2 एंड 3, एंड देन द डिफरेंस विल बी 3 माइनस 2, दैट इज 1. सिमिलरली आई कैन आस्क यू वट इज़ द डिफरेंस ऑफ फर्स्ट टू कॉम्पोजिट नंबर? फर्स्ट टू कॉम्पोजिट नंबर्स का डिफरेंस क्या होगा बच्चे? तो फर्स्ट टू कॉम्पोजिट नंबर्स आपको लोकेट करने हैं. फर्स्ट कॉम्पोजिट नंबर आपका 4 होता है, सेकेंड कॉम्पोजिट नंबर आपका 6 होता है, राइट? सो 4 और 6 का डिफरेंस आ जाता है 2. ओके, द क्वेश्चन कैन बी लाइक दिस ऑल्सो, वॉट इज द डिफरेंस ऑफ फर्स्ट कॉम्पोजिट एंड फर्स्ट प्राइम नंबर? फर्स्ट कॉम्पोजिट और फर्स्ट प्राइम नंबर का डिफरेंस क्या है? इट्स ऑल अप टू अस कि हम किस तरह से क्वेश्चन फ्रेम करके अंडरस्टैंड कर सकते हैं अपने. सो बेसिक नीड्स टू बी क्लियर, बेसिक अच्छे से डन होना चाहिए. आपको प्राइम और कॉम्पोजिट की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर होनी चाहिए और प्राइम आपको लर्न भी होने चाहिए. कॉम्पोजिट की दो प्रॉपर्टीज़ हैं, सारे इवन नंबर 2 को छोड़ करके और सारे नंबर्स विद 5 एट वंस प्लेस 5 को छोड़ करके आपके कॉम्पोजिट होते हैं. वन इज नीदर अ प्राइम नॉर अ कॉम्पोजिट नंबर. वन इज नीदर अ प्राइम नॉर अ कॉम्पोजिट नंबर. रिपीट विद मी, वन इज नीदर अ प्राइम नॉर अ कॉम्पोजिट नंबर. ओके, सेकेंड प्रॉपर्टी, रिपीट विद मी, ऑल इवन नंबर्स एक्सेप्ट 2 आर कॉम्पोजिट नंबर. ऑल इवन नंबर्स एक्सेप्ट 2 आर कॉम्पोजिट नंबर. वंस मोर, ऑल इवन नंबर्स एक्सेप्ट 2 आर कॉम्पोजिट नंबर. All numbers with 5 at ones place are composite number except 5. All numbers with 5 at ones place, आप देखो ना, it has 5 at ones place, 5 at ones place, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. ये composite number है except the 5. 5 को छोड़ करके सारे ही number जिनके ones place पर 5 आता है वो सारे क्या हैं बच्चे? Composite number हैं, राइट? सारे इवन नंबर कॉम्पोजिट नंबर हैं, सारे नंबर्स विद 5 एट वंस प्लेस कॉम्पोजिट नंबर हैं. वन इज नीदर अ कॉम्पोजिट नॉर अ प्राइम नंबर. अच्छा, एक क्वेश्चन और, व्हाट इज द डिफरेंस ऑफ लार्जेस्ट कॉम्पोजिट, लार्जेस्ट टू कॉम्पोजिट नंबर्स? दैट मीन्स फर्स्ट लार्जेस्ट कॉम्पोजिट नंबर एंड सेकेंड लार्जेस्ट कॉम्पोजिट नंबर. वॉट इज द डिफरेंस ऑफ लार्जेस्ट कॉम्पोजिट नंबर एंड सेकेंड लार्जेस्ट कॉम्पोजिट नंबर? जस्ट थिंक, टेक हिंट फ्रॉम द बोर्ड एंड आंसर मी. लार्जेस्ट कॉम्पोजिट नंबर एंड सेकेंड लार्जेस्ट कॉम्पोजिट नंबर के बीच में आपको डिफरेंस बताना है. फटाफट बेटा, टेल मी फास्ट. लार्जेस्ट कॉम्पोजिट नंबर इज 100, सेकेंड लार्जेस्ट कॉम्पोजिट नंबर इज 99, एंड डिफरेंस विल बी 1. द क्वेश्चन कुड बी वट, बट लार्जेस्ट कॉम्पोजिट नंबर 100 स्टार्ट में होगा, द क्वेश्चन में स्पेसिफाइड होगा 100 स्टार्ट में. ओके, अंडर 100 स्टार्ट, वट इज द डिफरेंस बिटवीन लार्जेस्ट कॉम्पोजिट नंबर एंड स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर? इन 100 स्टार्ट, वट इज द डिफरेंस बिटवीन लार्जेस्ट कॉम्पोजिट नंबर एंड स्मॉलेस्ट प्राइम number? So how many of you are answering it? 96? 96 kon kon answer kar raha hai? Okay, acha, 98 kon kon answer kar raha hai? Are you answering 98? 98 is the correct answer bachche.
I am asking about largest comp in 100s chart, largest composite number and smallest prime number, not smallest composite number. अगर आप largest composite number और smallest composite number को subtract करोगे तो आपको 96 मिलेगा. But अगर question को अच्छे से आपने सुना है और फिर आप solve करोगे तो आपको correct answer मिलेगा. Largest composite number minus smallest prime number, that means 2. 100 minus 2 is 98. Understanding? हम apply कर सकते हैं किसी भी तरह से. What is the product of largest composite number and smallest prime number? 100 times 2, 200, है ना? हम किसी तरह से भी question को apply कर सकते हैं. Concept को application form में ले सकते हैं, question में apply कर सकते हैं. Concept needs to be very, very clear. For prime number, only two divisors, first is 1, another is that number itself. Only two divisors, 1 and that number itself. कुछ सोचना ही नहीं है, बस 1 और वो number ही अगर divide कर पा रहे हैं उस number को, तो आपका वो prime number है. Composite number, more than two divisors हैं, तो वो composite number होगा, otherwise वो composite नहीं होगा. और last, 1 जो है हमारा, वो neither prime nor composite है. It's neither a prime nor a composite number. That's it. So, this is sum up of everything about composite as well as prime numbers. Okay? Now, based on this, you have to apply using the resource you have, including the quizzes. Okay? So, meet you with the next video. Till then, bye-bye. Take care and keep learning with me and Math. Bye-bye.